हेलो फ्रेंड्स, तो आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि हम इस मिनी मॉडल ट्रैक्टर को किस तरह से मॉडिफाई करने वाले हैं। होममेड मॉडिफाई करने वाले हैं, बिल्कुल बहुत ही आसान तरीका से इसको मॉडिफाई करने वाले हैं, जिससे देखकर आप भी आसानी से मॉडिफाई कर पाएंगे अपने टॉय मॉडल ट्रैक्टर को। तो फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये है एक मिनी मॉडल ट्रैक्टर। इसको आप ऑनलाइन खरीद सकते हैं। इसको खरीदना है तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इसको मॉडिफाई करते हैं और आप लोग वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा। हम आपको दिखाएंगे कि मॉडिफाई करने के बाद इसके अंदर कितना पावर आता है और ये कितना ज़्यादा पावरफुल हो जाता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।